Our next topic is continued proportion. In continued proportions, proportion, you will have three terms, A, B, and C. All of the same type and same unit. So A, B, C are said to be in continued proportion if A is to B proportion, B is to C. Clear? So in continued proportion, you will have three values and the middle value. And the middle value, which is B here, will be with A and C as well. So in continued proportion, if three values are given to you, X, Y, Z, so it will be like X is to Y proportion, Y is to Z. Clear? And next topic is mean proportional. Mean proportion is also based on continued proportion. In mean proportion, again you will have three values, just like A, B, C, and this can be written as A is to B proportion, B is to C. Now it will be clear to you after solving questions. So exercise 12b, if X, Y, Z are in continued proportion, then which of the following is true? As I told you, in continued proportion or in mean proportional, the middle value plays an important role. So in this case, Y is a middle value, so that Y will be with X and Z as well. Continued proportion mein teen values hoti hain. उन थ्री वैल्यूज़ में जो मिडिल वैल्यू होती है उसका इम्पॉर्टेंट रोल है, वो फर्स्ट वैल्यू के साथ भी आती है और लास्ट वैल्यू के साथ भी आती है. सो एक्स वाई जेड अगर कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है तो एक्स इज टू वाई प्रोपोर्शन वाई इज टू जेड इज राइट आंसर. एंड प्रोपोर्शन इज सेम एज इक्वल साइन, सो यू कैन राइट ऑल्सो इक्वल. सो एक्स इज टू वाई इक्वल्स टू वाई इज टू जेड. So answer is your third. One third is your required answer. Then next is, which of the following numbers are in continued proportion? The first question is 3, 6 and 15. So again the same question. This is the first value, second value, third value. So 3 is to 6 proportion, 6 is to 15. Now, as you know, this 3 and 15, these are extreme terms, and this 6 and 6, these two are mean terms. And as you know, product of extreme terms should be equals to product of mean terms. So first into last means 3 into 15 equals to second into third means 6 into 6. First into last means what? 3 into 15. Second into third means 6 into 6. So 15 3 ja 45 equals to 6 6 ja 36. As you can see, 45 and 36 we got here and both are not equal. That means 3, 6 and 15, they are not in continued proportion. Like this, you have to solve question number 2. One more question I am solving. Third question. 6, 12 and 24. So again the same question, this is your first value, this is second value and this one is third value. So as I told you, the middle value plays an important role. So it will be like 6 is to 12 proportion 12 is to 24.
इस क्वेश्चन में ये फाइंड करना है कि ये 6, 12 और 24 कंटिन्यू प्रपोर्शन में है या नहीं है। मिडिल वैल्यू जो है वो 12 है, तो 12 6 के साथ भी आएगी और 24 के साथ भी आएगी। सो 6 इज टू 12, 12 इज टू 24। नाउ द फर्स्ट टर्म एंड लास्ट टर्म प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम, सो 6 इंटू 24 इक्वल्स टू द मिडिल टू टर्म्स मीन टर्म्स 12 इंटू 12, सो 24 इंटू 6 विच इज़ 144 एंड 12 इंटू 12 144। एज यू कैन सी बोथ साइड्स आर इक्वल, सो यस दे आर इन कंटिन्यूड प्रपोर्शन। लाइक दिस यू कैन सॉल्व, और वन मोर मैथड इज देयर विच इज़ लाइक 6 इज टू 12 मीन्स 6 अपॉन 12, प्रपोर्शन मीन्स वॉट इक्वल, देन 12 इज टू 24 मीन्स 12 अपॉन 24। सो 6 वन जा 6 टू जा, 12 वन जा 12 टू जा, सो 1/2 इक्वल्स टू 1/2। वी आर गेटिंग सेम साइड्स सेम वैल्यू 1/2 1/2, सो यस 6, 12 एंड 24 आर इन कंटिन्यूड प्रपोर्शन। और नेक्स्ट टॉपिक इज मीन प्रपोर्शनल। सो इन द मीन प्रपोर्शनल, मीन प्रपोर्शनल मीन्स वॉट द मिडिल वैल्यू। इन द फर्स्ट क्वेश्चन यू आर हैविंग फाइंड द मीन प्रपोर्शनल बिटवीन 3 and 27। फाइंड द मीन प्रपोर्शनल बिटवीन 3 and 27। सो मीन प्रपोर्शनल वी हैव टू फाइंड, ओके, एंड बिटवीन 3 and 27। सो फर्स्ट वी हैव टू एज्यूम लेट द वैल्यू द मीन प्रपोर्शनल इज एक्स। सो नाउ फर्स्ट विल बी 3, देन एक्स एंड 27। एज आई टोल्ड यू मीन प्रपोर्शनल इज द मिडिल वैल्यू, सो वी हैव एज्यूम्ड हियर दैट मीन प्रपोर्शनल इज एक्स, सो इट विल बी लाइक 3x 27। नाउ द सेम प्रोसेस इज हियर, इट कैन बी रिटन एज 3 into x प्रपोर्शन x into 27, क्लियर। नाउ द प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम टर्म्स 3 into 27 शुड बी इक्वल्स टू प्रोडक्ट ऑफ मीन टर्म्स x into x। नाउ देयर इज अ डिफरेंस, यू कैन इंटरचेंज, नो प्रॉब्लम। x into x, इफ यू आर हैविंग x प्लस x यू कैन राइट 2x, बट इफ यू आर हैविंग x into x दैट इज x square, दैट इज x square, x टू पावर 1, x टू पावर 1। सो इन प्रोडक्ट वी हैव टू एड पावर, सो 1 + 1 दैट मीन्स पावर 2। सो x into x विल बी x square, देन 3 into 27 विल बी 81। नाउ ओनली x वी हैव टू फाइंड, ओनली x वी हैव टू फाइंड, बट हियर वी आर हैविंग x square। सो वॉट वी हैव टू डू नाउ, सिंपली दिस विल बी ओनली x एंड दिस स्क्वायर विल बी स्क्वायर रूट ऑफ 81, क्लियर। नाउ सिंपली वी आर फाइंडिंग स्क्वायर रूट, दैट मीन्स 81 विल बी स्क्वायर ऑफ अ डिजिट। एज यू नो 9 9 जा 81, सो 81 इज अ स्क्वायर ऑफ 9, सो x इक्वल्स टू 9 into 9। सो फ्रॉम दिस टू वैल्यूज ओनली 1 विल कम आउट एंड आवर आंसर विल बी 9, क्लियर। इस क्वेश्चन में मीन प्रपोर्शनल फाइंड आउट करना है, सो फर्स्ट ये एज्यूम करना है कि जो मीन प्रपोर्शनल है वो x है। मीन प्रपोर्शनल मिडिल वैल्यू होती है, तो फर्स्ट आएगा 3, फिर x, फिर 27। अब यहाँ पे ये 3 वैल्यूज़ हैं, तो 3 is to x एंड x is to 27 हो जाएगा। प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम 3 into 27, प्रोडक्ट ऑफ मीन x into x, आप इसको इंटरचेंज कर सकते हो। x इंटू x एक्स स्क्वायर होता है, 3 into 27 81। अब यहाँ पे सिर्फ x फाइंड करना है, पर यहाँ पे x स्क्वायर है, तो ये स्क्वायर चले जाता है उस साइड, ठीक है, और ये हो जाता है स्क्वायर रूट। अब यहाँ पे आ गया स्क्वायर रूट ऑफ 81। अब स्क्वायर रूट मीन्स क्या होता है, जैसे कि 1 into 1 equals to 1, इफ़ वी आर मल्टीप्लाइंग सेम नंबर
टू इंटू टू फोर, थ्री इंटू थ्री नाइन, फोर इंटू फोर सिक्सटीन, फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, सिक्स इंटू सिक्स थर्टी सिक्स, सेवन इंटू सेवन फोर्टी नाइन. दीज आर द स्क्वायर्स ऑफ नंबर्स. क्लियर? इफ यू वॉन्ट टू फाइंड स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटीन, सो सिंपली सिक्सटीन इज वॉट, फोर इंटू फोर. सो फ्रॉम दिस टू ओनली वन विल कम आउट एंड योर रिक्वायर्ड आंसर इज फोर. एंड एज यू कैन सी सिक्सटीन इज अ स्क्वायर रूट ऑफ फोर. सो लाइक दिस फ्रॉम 81 वी गॉट x इक्वल्स टू 9. नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द मीन प्रोपोर्शनल बिटवीन 0.06 एंड 0.96. अगेन द सेम क्वेश्चन, लेट द मीन प्रोपोर्शनल बी x. सो 0.06 कॉमा x एंड 0.96. नाउ दैट दिस इज द फर्स्ट वैल्यू, सेकेंड वैल्यू एंड दिस वन इज द थर्ड वैल्यू. सो 0.06 इज टू x, प्रोपोर्शनल x इज टू 0.96. ये मिडिल वैल्यू है, दोनों के साथ कंबाइन होगी. नाउ फर्स्ट इंटू लास्ट मीन्स 0.06 इंटू 0.96 इक्वल्स टू x इंटू x. सो यू कैन इंटरचेंज, x इंटू x विल बी x स्क्वायर इक्वल्स टू 0.06 इंटू 0.96. नाउ x स्क्वायर इक्वल्स टू, आफ्टर डेसिमल वी आर हैविंग टू प्लेसेस, सो सिंपली इट कैन बी रिटर्न एज 6/100. क्लियर? देन आफ्टर डेसिमल वी आर हैविंग टू प्लेसेस, सो 96/100. नाउ 96 into 6, x square equals to 96 into 6 will be 576 upon 100 into 100 we have to write. Now x square is here, so we have to find x, so it will be like under root 576 upon 100 into 100. Clear? Now how to find square root of 576? सिंपली इन डिनोमिनेटर वी आर हैविंग 100 इंटू 100, सो वी कैन टेक 100 कॉमन, 100 आउट. सॉरी, यहाँ पे 100 इंटू 100 डिनोमिनेटर में ये 100 पेयर बन गया, 100 तो बाहर आ जाएगा, पर 576 को कैसे सॉल्व करें? सो फैक्टराइज कर सकते हैं आप, स्टार्टिंग फ्रॉम 2 जा 4, 28 जा 16, देन 28 जा 16, देन स्टार्टिंग फ्रॉम 2 1 जा 24 जा 4 जा, स्टार्टिंग फ्रॉम 2 72, जस्ट स्टार्टिंग फ्रॉम 2 36, देन 2 18, देन 2 9, देन 3 3, देन 3 1. सो x इक्वल्स टू लाइक 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 3 अपॉन 100 इंटू 100. यहाँ कटअप नहीं करना है, ठीक है? ओके, नाउ फ्रॉम दिस 2 one pair we got 2 out, then again from this pair we got 2 out, again from this pair we got 2, and from this we got 3. Since all the values are in pair, no one, nothing extra is here, so root is cancelled, root is removed. Then 100 into 100, one pair, simply 100 outside. Now you can perform cut up here. 2 1 ja, 250 ja, 2 1 ja, 225 ja. So finally 3 2 ja 6, so 6 upon 25, this is your required answer.